इस वीडियो में हम एक ऐसे ही असरदार नुस्खे के बारे में जानेंगे जो बच्चों की खांसी से राहत दिलाने में हेल्प कर सकता है। बच्चों की खांसी एक आम प्रॉब्लम। बच्चे नाजुक होते हैं और उनकी इम्यूनिटी अभी डेवलप हो रही होती है। मौसम बदलते ही उन्हें सर्दी खांसी होना कॉमन बात है। खांसी बच्चों को अनकंफर्टेबल कर देती है और उनकी नींद में भी खलल डालती है। लगातार खांसी पेरेंट्स के लिए भी चिंता का विषय बन जाती है। बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाना और दवाइयां देना जरूरी होता है, लेकिन कुछ घरेलू नुस्खे भी हैं जो खांसी से आराम दिलाने में हेल्पफुल। ये नुस्खे कई जनरेशन से यूज किए जा रहे हैं और इनके कोई साइड इफेक्ट्स भी नहीं होते हैं। हम एक ऐसे ही असरदार नुस्खे के बारे में जानेंगे जो बच्चों की खांसी से राहत दिलाने में हेल्प कर सकता है। विद्या का पौधा इंडिया में इजीली मिल जाता है। इसके पत्तों में औषधीय गुण होते हैं जो खांसी और गले की खराश को दूर करने में मदद करते हैं। विद्या के और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो कफ को पतला करने और बलगम को बाहर निकालने में हेल्प करते हैं। यह गले की सूजन को कम करने और खांसी को शांत करने में भी हेल्पफुल होता है। विद्या के पत्तों का यूज सदियों से खांसी के ट्रीटमेंट के लिए किया जाता रहा है और यह बच्चों के लिए सेफ माना जाता है। विद्या के पत्तों का यूज करके घर पर ही खांसी का इलाज तैयार किया जा सकता है। इसके लिए आपको विद्या के पत्ते, एक कप पानी और थोड़ा सा गुड़ या हनी स्वाद के लिए। सबसे पहले विद्या के पत्तों को अच्छी तरह धो लें। अब एक बर्तन में पानी गर्म करें और उसमें विद्या के पत्ते डाल दें। पानी को तब तक उबलने दें जब तक कि वह आधा न रह जाए। विद्या के पत्तों से बना यह काढ़ा बच्चों को दिन में 2 बार पिलाने से खांसी से जल्दी आराम मिलती है। गुड़ या हनी मिलाने से इसका टेस्ट बच्चे इसे इजीली पी लेते हैं। यह नुस्खा न केवल खांसी को शांत करता है बल्कि गले की खराश और दर्द से भी राहत दिलाता है। इससे बच्चे को आराम मिलता है और वह रात में चैन से सो पाता है। बच्चों की हेल्थ के लिए घरेलू नुस्खे बहुत फायदेमंद होते हैं। ये नुस्खे इजीली घर पर तैयार किए जा सकते हैं और इनके कोई साइड इफेक्ट्स भी नहीं होते हैं। हालांकि ध्यान रखें कि अगर बच्चे की खांसी ज्यादा दिनों तक बनी रहे या उसे सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत डॉक्टर से सलाह लें। घरेलू नुस्खे सामान्य खांसी में आराम दिलाने में हेल्पफुल होते हैं, लेकिन गंभीर बीमारियों के ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर की सलाह जरूरी है।